नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार। आज बात करूंगा सीआरपी की, जो कि सीआरपीएफ में एचसीएम की जो वैकेंसी आई थी उसके टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हैं। और मेरा 6 दिसंबर को टाइपिंग टेस्ट हुआ था चंदौली में। और किस कारणवश मैं फेल हुआ इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, क्या बजे आपकी रिपोर्टिंग टाइम है, ये सब कुछ आपको बताऊंगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करूं, मैं एक दिन पहले चला ट्रेन में और 6 दिसंबर को मुगलसराय स्टेशन है वहाँ पर पहुँच गया। वहाँ से 30 किलोमीटर है, वहाँ से 50 रुपये टेम्पो वाला लेता है। आराम से, आप घबराया नहीं, 1 घंटे में आप वहाँ पहुँच जाओगे। सुबह 4 बजे से टेम्पो स्टार्ट हो जाते हैं, तो आपको कोई घबराने की बात नहीं। वहाँ पर आप आराम से पहुँच जाओगे सेंटर। जब आप सेंटर पर पहुँच जाओगे तो वहाँ से रिपोर्टिंग होगी आपकी 6:30 बजे। और वहाँ से 6:30 बजे आपकी रिपोर्टिंग होगी। वहाँ पर कुर्सी मिली पड़ी होंगी, आपको उन पर बैठाया जाएगा। वहाँ से आपको एक फॉर्म भरवाया जाएगा जिसमें आपका नाम और आधार कार्ड और जो भी डिटेल हैं, 3-4 डिटेल मांगी थी वो मांगेंगे, और 2 रंगीन एडमिट कार्ड। जब वो फार्म भर जाएगा आपको चेक नंबर दिया जाएगा और बायोमेट्रिक होगा। 50 बंदों का ग्रुप बैठाते हैं। जब आपका बायोमेट्रिक हो जाएगा तो आपको बायोमेट्रिक के बाद कुछ देर बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। 420 बंदों को बुलाया था उस दिन, और उसमें से सिर्फ 96 कैंडिडेट वहाँ पर पहुँचे थे। तो लगा सकते हैं 25% वहाँ पर बंदे पहुँच रहे हैं। तो जब टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें से हमारे 50 में से सिर्फ 3 बच्चे पास हुए थे। तो देखिए, वहाँ पर आपको घबराना नहीं है। जब आप 50 बंदों को बढ़िया तरह से बैठाया जाएगा, कीबोर्ड भी बढ़िया मिलेगा आपको, एचपी कंपनी का बढ़िया कीबोर्ड मिलेगा। आपको प्रैक्टिस के लिए भी 10 मिनट से 10 या 5 मिनट दे दी जाएंगी बढ़िया तरह से आप। पर उन्होंने एक गलती की थी, जो पैसेज आता है उसमें क्लियर नहीं था। जो किसी बंदे ने कुछ नहीं कहा था, इसलिए मैंने उसके कारण फेल हो गया। वहाँ क्लियर ई और सी में फ़र्क नहीं मालूम पड़ रहा था। और ये वाला फॉन्ट होता है, ये वाला, इसमें वो मतलब पेज, मतलब जो पीडीएफ थी वो क्लियर नहीं थी। तो आप कह सकते हो सर इसमें कुछ क्लियर नहीं है, आप कोई क्लियर हो उसे दे दो सकते हो, तो वो कर सकते हैं कुछ। तो आप, मैंने 425 वर्ड टाइप किए थे, उसमें से मेरे रॉन्ग हुए थे 67, और पास होना था 21 रॉन्ग माफ थे। तो इस कारण मैं फेल हो गया। वहीं पर आपका टाइपिंग टेस्ट आपका बढ़िया होगा अगर आप घबरा नहीं, और आपकी प्रैक्टिस घर पर ठीक ठाक है। जो पीडीएफ बता रहा हूँ वो जरूर कह देना। अगर क्लियर नहीं हो तो क्लियर साफ साफ दिख रहा है, जैसे सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, वहाँ पर सी और ई में फ़र्क नहीं दिख रहा था। जो ई का ये वाला है, ये बिटरा हुआ था बिल्कुल। तो आप वहाँ पर कह सकते हो। तो इससे कम से कम 20-25 मिस्टेक हो गई थी मुझसे, इसलिए मैं फेल हो गया वहाँ पर। टाइपिंग टेस्ट के बाद आपका डीबी होगा, पीएचडी होगा, फिर उसके बाद आपका मेडिकल होगा। 2 दिन में आपका ये सब हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।